तो कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि आप जैसे ही घर के बाहर निकले हो और आपने सूरज को देखा हो और देखते ही आपको ज़ोर से छींकें आने लगी हो? तो जैसे ही लाइट आपके रेटिना पे जाती है, ऑप्टिक नर्व के पाथवे से होते हुए ये ब्रेन तक पहुंचती है और आपको चीज़ें दिखाई देती हैं। और ऑप्टिक नर्व का पाथवे ट्राइजेमिनल नर्व के पाथवे के साथ साथ जाता है, और ट्राइजेमिनल नर्व ही है जो कि स्नीज रिफ्लेक्स के लिए जिम्मेदार है। तो जैसे ही ये हाई इंटेंसिटी वाली लाइट ऑप्टिक नर्व्स के से होकर गुजरती है, तो ये ट्राइजेमिनल नर्व के साथ क्रॉस टॉक करती है, और क्रॉस टॉक करने के कारण ये हाई इंटेंसिटी लाइट ट्राइजेमिनल नर्व को ये फील कराती है कि इसका इनिशिएशन नेजल से है, और इसी के कारण आपको स्नीज आती है, और इसी कारण इसको फोटिक स्नीज रिफ्लेक्स भी कहा जाता है।